अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है फ़रान यूनुस। आप देख रहे हैं माय यूट्यूब चैनल एडवांस इलेक्ट्रिक। इस चैनल में आपको थ्री फेस, सिंगल फेस और इलेक्ट्रॉनिक इंफॉर्मेशन और इनके रिलेटिव प्रोजेक्ट बना के दिखाऊंगा जो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होंगे। आज के टॉपिक में डेड बैटरी को दोबारा रनिंग में ला के दिखाऊंगा। तो शुरू करते हैं। आपके घर में चार्जिंग फैन हो गया, चार्जिंग सॉन्ग डैग हो गए या कुछ बड़े खिलौने हो गए, उसमें इस तरह की बैटरी लगी हुई होती है। फिर आप उसे काफ़ी टाइम तक यूज़ नहीं करते या उसे यूज़ करते करते वो बैटरी डेड हो जाती है। फिर आपको उसमें न्यू बैटरी डलवानी पड़ती है या कुछ लोगों को वो बैटरी मिलती भी नहीं है। तो आप घर बैठे अपनी बैटरी को वापस रनिंग में ला सकते हैं, वो भी बहुत आसानी से। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप करके दिखाऊंगा। आपने मुझे फॉलो करना है, वीडियो कट नहीं करनी वरना आपकी बैटरी सही रनिंग में नहीं आएगी। जैसे कि मैंने ब्रिज इलेक्ट्रीफायर बनाई हुई है, इंशाल्लाह मैं आने वाली वीडियो में आपको बताऊंगा कि ब्रिज इलेक्ट्रीफायर कैसे बनाते हैं। और ये हमारे पास लाइट है, लाइट को हम पहले बैटरी पे चेक करेंगे कि बैटरी ठीक है या नहीं। फिर मैं ये लाइट आपको ब्रिज इलेक्ट्रीफायर पे चेक करके दिखाऊंगा कि ये लाइट ठीक है या नहीं। देखिए दोस्तों, बैटरी बिल्कुल डेड है, काम नहीं कर रही। 6 वोल्ट की लाइट है। अब मैं आपको ब्रिज इलेक्ट्रीफायर पे लाइट को चेक करके दिखाता हूँ। देखिए हमारी लाइट काम कर रही है। चलो अब इसे बनाते हैं और देखते हैं बैटरी को। आपको मैं फिर रनिंग इसी लाइट आपको यहाँ चेक करके दिखाऊंगा। दोस्तों, सबसे पहले आपको किसी भी बैटरी का पानी निकाल लेना है, वो बैटरी जो आपकी रनिंग में हो। तो ज़्यादा पानी नहीं निकालना, कुछ थोड़ा सा पानी आपने निकाल लेना है उसमें। मैं आपको दिखाता हूँ, जल्दी जल्दी से इसका पानी निकाल लेते हैं। ध्यान रहे दोस्तों, नया पानी बैटरी वाला आपने भी नहीं डालना और आपने कोई तेज़ाब भी नहीं डालना। आपने वही पानी डालना है जो आपकी घर की बैटरी में हो, उसमें से कुछ थोड़ा सा पानी आपने निकाल लेना है। जल्दी जल्दी से निकाल लेते हैं। बस इतना ज़्यादा पानी, थोड़ा सा पानी। उसके बाद दोस्तों, अब ये देख रहे हैं, यहाँ से आपको बैटरी को खोल लेना है। इसके 3 सेल हैं दोस्तों, 1 2 3। इनको आपने इसके ऊपर प्लास्टिक उतार लेना है। तो 3 सेल हैं, तो आपने ज़्यादा पानी नहीं डालना। हर सेल में तकरीबन 2 इंजेक्शन इसके पानी के तेज़ाब के डालने हैं, जो वही वाला तेज़ाब जो हम बैटरी से निकाला है। याद रहे दोस्तों, हर सेल में 2 इंजेक्शन आपने देने हैं। दोस्तों अगर पानी ज़्यादा हो जाए तो आपको इंजेक्शन के ज़रिए आप इसको तरीके से निकाल लें। दोस्तों पानी बराबर करने के बाद आपने इसको थोड़ा सा साफ कर लेना है। वापस आपने इसके प्लास्टिक पर लगा लेना है 3 सेलों में। हल्के के साथ इसके ऊपर ये भी बंद कर लेनी है। तो दोस्तों ये मेरे पास चार्जर है 10 एम्पेयर का, ऑटोमेटिक है। 10 एम्पेयर भी देता है, 20 एम्पेयर का। आप चाइना का 10 एम्पेयर वाला भी चार्जर यूज़ कर सकते हैं। आपको इसको सिर्फ ज़रा सी स्टार्टिंग देनी है,
ज़्यादा से ज़्यादा 3 सेकंड या 5 सेकंड आपको ज़रा इसको स्टार्टिंग दे देनी है और आप इससे ज़्यादा आपको इसके चार्जिंग पे नहीं लगाना। तो मैं आपको सामने लगा देता हूँ। दोस्तों 3 सेकंड उससे स्टार्टिंग करने के बाद मैं आपको इसके बैटरी की वोल्टेज दिखा देता हूँ कि कितने वोल्टेज तक हम इसे ले आए हैं। 5 वोल्टेज पर ले आए हैं और 6 वोल्टेज से तकरीबन 2% कम है। तो आपको फिर ब्रिज इलेक्ट्रीफायर पर इसे 2 घंटे मज़ीद चार्जिंग पे लगा लेना है। उससे आपने स्टार्ट किया कर दिया इसे बैटरी को, अब आपने इसको ब्रिज इलेक्ट्रीफायर से तकरीबन 2 घंटे चार्जिंग पे इस पे लगाना है। देखें दोस्तों हमारी बैटरी रनिंग में आ चुकी है तकरीबन। तो 2 घंटे बाद मैं आपको इसकी दोबारा वोल्टेज चेक करके दिखाऊंगा। दोस्तों मैंने इसे 2 घंटे के लिए चार्जिंग का बोला था ब्रिज इलेक्ट्रीफायर से, तो मैंने इसे 4 घंटे चार्जिंग के लिए लगा लिया था। तो अभी इसके वोल्टेज भी चेक कर लेते हैं। तो मैं आपको लाइट भी इस पर चेक करके दिखा लेता हूँ। अभी मैं आपको इसके वोल्टेज चेक करके दिखा देता हूँ। सिक्स 6.4 पहले हमारी थी 5.8, तो हमारी ये रनिंग में आ गई है, ये चार्जिंग भी कर रही है। तो अब मैं वो लाइट आपको दिखा देता हूँ जो पहले इस पे ऑन नहीं हो रही थी। देखेंगे दोस्तों पहले लाइट ऑन हो भी नहीं रही थी, अब इस पे लाइट ऑन हो गई है। मैं बल्ब को ऑफ करके रोशनी कम करके दिखा देता हूँ। देखें दोस्तों इस बैटरी पे पहले लाइट ऑन भी नहीं हो रही थी, अब आपकी लाइट ऑन होने लग गई है। जहाँ से आपने इसे निकाल दी वहीं लगा के आप दोबारा चार्जिंग पे लगा सकते हैं, आपको न्यू बैटरी लेने की ज़रूरत नहीं है। तो इस चैनल को ज़रूर लाइक करें। अगर आप इस वीडियो से आपको थोड़ा भी फ़ायदा हुआ है या आपको आगे थोड़ी सी भी इस वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इस वीडियो को प्लीज़ लाइक करें। और ड्राई बैटरी के मतलब और कुछ जानना है तो आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं और अपने दोस्तों के साथ से शेयर करें। और मज़ीद इस तरह वीडियो के लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें। खुदा हाफिज़।